दिवाली पर अक्सर हम ऐसे हैप्पी दिवाली के बैनर से अपने घरों की सजावट करते हैं। हमने भी सजावट के लिए एक हैप्पी दिवाली का बैनर बनाया है, लेकिन ये कोई आम बैनर नहीं है। इसका हर अक्षर बहुत ही खास है। हर अक्षर स्क्वायर्स से बना है और स्क्वायर्स को इनके किनारों से जोड़ा गया है। ऐसी शेप्स को हम पॉलीओमिनोज बोलते हैं। दूसरा, आप कोई भी अक्षर और उसकी ढेर सारी प्रतियां ले तो एक प्लेन पर बिना गैप्स और ओवरलैप्स के एक दूसरे में जिग्सॉ के जैसे उन्हें फिट कर सकते हैं। आइए देखते हैं। पहले मैंने ये हैप्पी दिवाली का एच और उसकी ढेर सारी कॉपीज ली है। तो अब हम इन एच को ऐसे लगाएंगे कि इनके बीच में कोई गैप और ओवरलैप ना आए। तो दो एच तो हमने ऐसे रख लिए। अब मैं तीसरा एच लेती हूँ। तो अगर मैं इस एच को ऐसे रखूंगी तो यहाँ पे हमें गैप मिल गया। अगर ऐसे रखेंगे तो भी हम चौथे एच को इनके बीच में किसी तरह फिट नहीं कर पाएंगे। फिर अगर मैं इसको ऐसे रखूं तो मेरा यहाँ पे गैप आ जाएगा, क्योंकि अगला एच मेरा कुछ ऐसा जा रहा है। और अगर इस एच को मैं यहाँ रखती हूँ तो ये ओवरलैप हो गया और साथ में गैप भी है। तो सीधा सीधा तो हम एच को नहीं लगा सकते। तो एक बार हम एच को ऐसे लगाते हैं और दूसरी बार हम इसी एच को 180 डिग्री पर घुमा के लगाते हैं। तो जब हम ऐसा करेंगे, धीरे धीरे ये सारी टाइल्स जो है हमारे प्लेन को बिना गैप्स और ओवरलैप्स के फिल कर देंगे। अब यही सेम प्रोसेस हम लेटर पी के साथ करते हैं। अगर हम पी को एक के साथ एक रखें तो हम देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर गैप्स आ जाएंगे, लेकिन हमें गैप्स नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम इसको घुमाकर रखेंगे। तो ये पी है, इसको अगर मैं 180 डिग्री पे घुमाकर ऐसे रखूं तो ये आपस में फिट हो गए हैं। और इसी तरह बाकी पीसेस को भी हम घुमाकर और एक दूसरे में फिट करके अब इन पीसेस को हम रिपीट करते रहेंगे। तो हम देख सकते हैं कैसे हमारे जो लेटर पी है वो एक दूसरे में फिट होकर पूरे प्लेन को कवर कर रहे हैं। ऐसे बिना गैप्स और ओवरलैप्स के प्लेन को टाइल से भरने की प्रतिक्रिया को हम टेसेलेशंस कहते हैं। अब आपके लिए चैलेंज ये है कि डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेम्पलेट से इन लेटर्स को काट लें और बाकी के लेटर्स को टेसेलेट करें और हमें अपने सॉल्यूशंस ईमेल करें। तो इस दिवाली अपने दिमाग के दिए जलाएं और हमारे D20 के पजल्स के साथ अपनी दिवाली को और भी मजेदार बनाएं। हैप्पी दिवाली।